तो हाय फ्रेंड्स, आज हम करने वाले इंडियन चिकन वर्सेस पाकिस्तानी चिकन को अपने से। चलो उसको स्टार्ट करते हैं। पहले इंडियन चिकन वाले पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और पाकिस्तानी चिकन वाले जल्दी से कमेंट कर देना। आगे बात करते हैं तो इंडिया के अंदर चिकन मिलता है 200 से 250 रुपये का 1 किलो, और पाकिस्तान में चिकन मिल जाएगा 750 से 700 रुपये तक का 1 किलो। तो पॉइंट आता है इंडियन चिकन को इंडिया के अंदर हर साल एक व्यक्ति 6.46 किलोग्राम चिकन खाता है, और पाकिस्तान के अंदर हर साल एक व्यक्ति 40 किलोग्राम चिकन खाता है। तो पहुंच जाता है पाकिस्तान को। दोस्त प्लीज़ एक लाइक कर दो, उसमें तुम्हारा कुछ नहीं जाएगा, और प्यारा सा कमेंट लिख दो। बाय।